देखिए दोस्तों, इंडियन ये जो देसी हैंड्स है, ये कैसे सर्चिंग कर रहे हैं। देखिए, अपना फूड सर्चिंग कर रहे हैं दोस्तों। ये भी अपने फूड के लिए मेहनत करते हैं, क्योंकि खाने का चीज़ हमेशा मेहनत करने से ही मिलता है दोस्तों। तो ये सर्च कर रहे हैं अपने फूड के लिए। ये देखिए कितने ऊपर जाके